कोकोनार, इसको ढोडा भी कहते हैं। जब चेस्ट इन्फेक्शन हो या गले, नज़ला और ज़ुकाम और खांसी या नमूनिया हो और किसी भी दवाई से आराम नहीं आ रहा तो ऐसे में थोड़ा सा टुकड़ा लेकर बग़ैर दूध की चाय में डालकर उबाल कर 1 कप पिएँ और 2 घंटे तक पानी ना पिएँ। पाँव के तलवों और पाँव की उंगलियों के दरमियान खुला के किसी भी तेल से खूब मालिश किया करें, क्योंकि पाँव का निगाह और याददाश्त से इतना ही गहरा ताल्लुक़ है जितना रूह का इंसान से। इंसान का मैदा हर 3 दिन में अपनी सफाई करता है ताकि ख़ुद को ही हज़म ना कर ले, क्योंकि मैदे में मौजूद केमिकल्स तेज़ तरीन ब्लड को भी पिघला देगा। पाँव के तलवों और पाँव की उंगलियों के दरमियान खुला के किसी भी तेल से खूब मालिश किया करें, क्योंकि पाँव का निगाह और याददाश्त से इतना ही गहरा ताल्लुक़ है जितना रूह का इंसान से। गोश्त खाने से जिस्म पर गोश्त बढ़ता है। जो शख्स 40 दिन तक गोश्त ना खाए वो बद अखलाक हो जाता है। हाथ से कपड़े धोना डिप्रेशन दूर करता है। मिट्टी के बर्तन में खाना अफजल है कि जो अपने घर में मिट्टी के बर्तन बनवाता है तो फरिश्ते इसके घर की ज़ियारत करने आते हैं। नाज़रीन, हर ग़ज़ा और पानी का असर जिस्म में 40 दिन तक रहता है, इसलिए शराब पीने वाले की 40 दिन तक नमाज कबूल नहीं होती। जिन लोगों के मैदे में जलन रहती है और ज़ख़म होता है, सही सजदे के अमल से ये मर्ज़ ख़त्म हो जाता है। जो शख्स 3 जुमे सुस्ती के बहस छोड़ देगा, अल्लाह अज़्ज़ व जल इसके दिल पर मोहर लगा देगा। अदरक की चाय में शामिल विटामिन, लवणियात और इम्यूनो एसिड की बदौलत खून साफ़ रहता है। होंठों और एड़ियों के फट जाने की सूरत में अर्क गुलाब, थोड़ी सी गैलिसरीन और नींबू का अर्क मिलाकर पेस्ट बना लें। इसे फटे हुए हिस्से पर लगाने से आराम आता है। बंद गोभी को सलाद में इस्तेमाल ना करें, क्योंकि इससे वज़न ज़्यादा होता है। आपको अखबार में लिपटी हुई चीज़ कभी भी नहीं खानी चाहिए, क्योंकि अखबार में इस्तेमाल होने वाली स्याही कैंसर का बायस बन सकती है। खाना खाने के बाद आधी चम्मच सौंफ खाने से आँखों की रोशनी बढ़ती है। बच्चों का मट्टी खाना छोटी इलायची 12 ग्राम, तबशीर 24 ग्राम और मिश्री 36 ग्राम, इन सब का सफ़ू बना लें। एक दिन 1 ग्राम दिन में 3 बार दें तो इंशाअल्लाह इन